बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मैं हूं शहबाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे जी ब्रुक्साल्ट डीएम सिरप के बारे में। ये जो ब्रुक्साल्ट डीएम सिरप है ये इस्तेमाल किया जाता है जी ख़ास तौर पर अगर आपको किसी भी किस्म की खांसी है, यानी कि खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है, दोनों में जो है ये इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो डोज़ है वो है जी 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को, यानी कि 3 टाइम जो आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो है आपको हर मेडिकल स्टोर से बआसानी से मिल जाएगा। बहुत ही अच्छा सिरप है। मिलते हैं अगली वीडियो में, अब तक के लिए हमें इजाज़त है। अगर अब कोई भी बात समझ नहीं आई तो हमें कमेंट लाजमी करें। अल्लाह हाफिज़।